चलो आज बनाते हैं आलू की सब्जी, वो भी एकदम ढाबा स्टाइल में। सबसे पहले मैंने 5-6 आलू बॉईल कर लिए हैं, उसको अच्छे से चॉप कर लिया है। उसमें नमक, कोरिएंडर पाउडर और गरम मसाला डाल दिया। साइड में मैंने एक कढ़ाई में तेल रखा था, वो गरम हो गया, उसमें राई जीरा डाला है, हरी मिर्ची डाली, थोड़े से कांदे डाले और कड़ी पत्ता डाल के अच्छे से फ्राई होने तक पका लिया। फिर उसमें हल्दी डाली और जो आलू हमने कट करके रखे थे वो उसमें डाले। उसके बाद में उसमें रेड चिली पाउडर मिक्स किया, अच्छे से सबको मिक्स कर लिया और ऊपर से कोरिएंडर डाल दी। बहुत टेस्टी बना था। सब्सक्राइब करना